हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल राकेश एडिट्स। जिन भाई ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा दोस्तों, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना, क्योंकि अगर वीडियो का बीच में स्किप कर दोगे तो आपको एडिटिंग समझ नहीं आएगी। तो शुरू से लेकर आखिर तक वीडियो को ज़रूर देखें दोस्तों। और जिन्होंने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पे फॉलो जरूर कर दे। मेरी आईडी है rakeshraajput.15। इंस्टाग्राम पे मैं अब ऑनलाइन लेता हूँ, उसमें अपडेट देता रहता हूँ ताकि आप भी मेरे तरह फ़ोटो एडिट कर सके हो। तो दोस्तों वीडियो को स्किप ना करते हुए आप वीडियो को पूरी तरह से देखें, समझे फ़ोटो एडिटिंग कैसी हो रही है क्योंकि वीडियो को लास्ट तक देखने से आपको ये बेनिफिट मिलेगा कि आपको एक एक बारी को पता चल जाएगा भाई कि इस जगह पे क्या हुआ, फ़ोटो उस जगह पे क्या हुआ। तो मैं आपको बीच बीच में गाइड करता रहूँगा, तो आप वीडियो को आखिर तक जरूर देखो। दोस्तों एक बात और है, जितना भी मैं इसमें PNG और बैकग्राउंड का यूज़ करूँगा आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइज आज का हमारा कॉन्सेप्ट है एरोप्लेन फ़ोटो एडिटिंग। जैसे कि आप देख ही सकते हो हमारा जो ये बैकग्राउंड लग चुका है पिक्सार्ट में। तो दोस्तों बिना की देरी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस तो सबसे पहले हमको ये वाला बैकग्राउंड ले लेना है। आपको ये बैकग्राउंड डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों हमको ऐड फोटो बजा के मॉडल का PNG मतलब मॉडल इसमें ऐड करना है। तो दिखाता हूँ कौन सा अब इसमें ऐड कर लेंगे। तो गाइस देखो हमने मॉडल का PNG मतलब जो मॉडल है हमने उसको ऐड कर लिया है। तो सिंपली दोस्तों आपको थोड़ा अपने हिसाब से इसको सेट कर लेना है। इसको अच्छी तरह से आपको सेट कर लेना दोस्तों मैं इसको पहले सेट कर लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो गाइज आप देख सकते हो मैंने इसको सेट कर लिया अच्छी तरह से। तो दोस्तों इसमें थोड़ी कमी है, तो इसमें हम करेंगे जैसे कि आप देख सकते हो हमारा जो पैर ऐसे लग रहा है जैसे कि हवा में है, मतलब नकली फ़ोटो लग रही है। जैसे हमको रियलिस्टिक बनाना है तो इसके लिए हम इसको शेडो देंगे थोड़ा फ़ोटो में। तो यहाँ से सिंपली यहाँ से डन कर देंगे। अब दोस्तों मैंने शेडो का PNG भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। तो इसमें थोड़ा शेडो और थोड़ा हेयर PNG भी यूज़ करेंगे, तो दिखाता हूँ मैं आपको। तो गाइस इसके बाद हमको ऐड फोटो पे जाके शेडो PNG और हेयर PNG ऐड करना है। तो गाइस देखो हमारा ये हेयर PNG को थोड़ा ऊपर रखने के बाद इसको बाद में सेट करेंगे, पहले हम शेडो पे काम करेंगे दोस्तों। तो शेडो को जूम करके अपने पैरों के नीचे से थोड़ा कम करके इसकी ओपेसिटी को भी अभी नहीं करना कम, अभी उसको जूम करके। दोस्तों ये मेरी पुरानी फ़ोटो, अभी लॉकडाउन में कहीं जा नहीं सकता ना फ़ोटो शूट करवाना, तो आप अपनी अच्छी फ़ोटो लगा सकते हो। मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे फ़ोटो एडिट करनी है ये वाली। पहले देख लेना इसको अच्छी तरह से कि अच्छा लग रहा है कि नहीं। तो थोड़ा सा और कम कर देंगे दोस्तों। इसके बाद इसको डुप्लीकेट ले लेंगे और इस पर सेट कर देंगे। इस पर डन दोस्तों। इसके बाद दोस्तों अपने हेयर पे काम करेंगे, हेयर PNG को ले लेंगे। ये भी डिस्क्रिप्शन में हो जाएगा, डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। तो इसको सिंपली अपने बालों पे हेयर PNG लगाना बहुत दिक्कत का वाली काम, थोड़ा दिक्कत होती है। तो सबसे पहले लेजर बटन बता के हमको ये लेयर ये मिटा लेना है। तो गाइस ये वीडियो लंबी हो जाएगी, तो इसको पहले मैं अपना सेट कर लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। देख सकते हो दोस्तों मैंने इसको सेट कर लिया। तो इसके बाद हमको जाना है हेयर PNG पे क्लिक करके एडजस्टमेंट पे जाना है। एडजस्टमेंट पे जाके थोड़ी सी छेड़खानी करनी है, सैचुरेशन कम कर देंगे। हाईलाइट देखना आपको, हाईलाइट को थोड़ा बढ़ा दें, हाईलाइट भी कम कर देंगे। कॉन्ट्रास्ट थोड़ा सा बढ़ा देंगे, 2 बस। और सिंपली यहाँ से डन। और इसको थोड़ा सा और इसमें काम कर सकते हो, थोड़ा सा इसको इस तरह से सेट कर लेना है। तो देखो दोस्तों अपनी फ़ोटो तैयार है, तो सिंपली डन कर देंगे दोस्तों। अभी ख़त्म नहीं हुआ है एडिटिंग दोस्तों, अभी भी मेन काम बाकी है इसमें। तो दोस्तों इसके बाद हमको करना है
अभी हमको 2 PNG और ऐड करना है। अभी दिखाता हूँ कौन सी PNG ऐड करना है। तो गाइस हमने 2 PNG ले लिए हैं। तो पहले वाले ये बता देते हैं हमको क्या करना है। तो सिंपली दोस्तों इसको बड़ा करके अपने यहाँ पर लगा के इसके ओपेसिटी को कर देंगे कम। बस थोड़ा नीचे कर देंगे। हाँ बस। अब इस वाले PNG का करना है हमको बड़ा करके ब्लेंड पे जाना पड़ेगा। ब्लेंड कहाँ गया? ओपेसिटी सिंपली इसके बाद ये ले लेंगे, इसको बड़ा कर लेंगे अपने स्क्रीन के हिसाब से। इसको भी ब्लेंड वाले ऑप्शन पे जाके स्क्रीन मोड पे कर देंगे थोड़ा बड़ा। तो गाइस फोटो अपनी हो चुकी कंप्लीट। तो इसके अंदर सिंपली डन कर देंगे। डन करने के बाद हमको जाना है टूल्स पे। इसके बाद हमको जाना है एडजस्टमेंट पे। ब्राइटनेस को बढ़ाएंगे, फिर रेजर टूल पे जाएंगे, ओवरऑल करके अपने थोड़ा कम कर लेंगे पेंसिल वाले को, इसको भी। तो अपने फेस को जूम करके ऐसे ऐसे मार लेना है। देख सकते हो बिफोर आफ्टर। अब इसको थोड़ा सा कम कर देंगे ब्राइटनेस को। बस दोस्तों फोटो डन है। अपने यहाँ जितना काम होना था हो चुका है। आप चाहते इस फोटो को थोड़ा सा क्रॉप भी कर सकते हो। इतना भी कर सकते हो, देखो उतना भी कर सकते हो, इतना ठीक है। तो दोस्तों उसके बाद हम सिंपली इसको, बैटरी अभी लो होना था क्या इसको भी। तो दोस्तों सिंपली इसके बाद हमको जाना है ड्रॉ टूल पे। ड्रॉ टूल के बाद सिंपली 3 डॉट पे क्लिक करके फोटो को सेव कर लेना है दोस्तों। इसके बाद मिलेंगे अब स्नैप ट्यूब पे, सॉरी स्नैपसीड पे मिलेंगे, थोड़ा कलर टचिंग करेंगे। उसके बाद स्नैपसीड के बाद हम करेंगे लाइट रूम में। तो आप वीडियो ज़्यादा लंबी ना करते हुए वीडियो को आखिर तक जरूर देखना दोस्तों। आखिरी आपके लिए एक सरप्राइज है, क्योंकि दोस्तों कलर ग्रेडिंग सबसे ज़्यादा अच्छी होती है लाइट रूम में। लाइट रूम में अगर इसकी फ़ोटो नहीं बनाएंगे तो अच्छी नहीं बनेगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। तो गाइस इसके बाद हम चलेंगे स्नैपसीड पे दोस्तों। अगर ये फ़ोटो देख रहे हो हमारे जो स्क्रीन पे लगे, आपको अगर इसका ट्यूटोरियल चाहिए आपको ज़रूर कमेंट करें कि इस फोटो का ट्यूटोरियल बना दूंगा आपके लिए। तो सीधा हम चलेंगे स्नैपसीड में। जैसे जाने के बाद टूल्स पे जाना दोस्तों। टूल्स पे जाने के बाद पोर्ट्रेट वाला ऑप्शन लेना। पोर्ट्रेट हो गया। तो उसके बाद स्किन स्मूथनिंग कर देंगे, 30% कर देंगे और इसको भी कर देंगे डन। इसके बाद हमको जाना टूल्स पे, सिलेक्टिव वाले बटन लेना है, टी-शर्ट पे मार के तो बिल्कुल ही एक्टिव वाला कर देना है। इसको पेंट पे भी थोड़ा मार लेंगे। सिंपल दोस्तों डन कर देंगे। टूल्स पे जाना है। इसके बाद क्या करना है देख सकते हो, थोड़ा देख लो। नहीं, सिंपली यहाँ से डन हो गया दोस्तों हमारी फ़ोटो। ये यहाँ से इसको डन कर देंगे, इसको शेयर कर देंगे दोस्तों लाइट रूम में। तब लाइट रूम में देख के वो लोग गाइस सिंपली हम आ चुके हैं लाइट रूम में। तो क्लिक कर देंगे फ़ोटो को। तो सबसे पहले आ जाए तो इधर आ जा, सॉरी गाइस। तो इसके बाद हमको जाना है कॉन्ट्रास्ट को -11 कर देंगे।
हाईलाइट को बढ़ा देंगे थोड़ा, शेडो को भी थोड़ा बढ़ा देंगे, ब्लैक को कम कर देंगे। फिर इसके बाद इस पर जाना है, वाइब्रेशन बढ़ा देंगे और सैचुरेशन कम कर देंगे। तो मिक्स पे जाना है, अपने स्किन टोन को थोड़ा सा बढ़ाएंगे, थोड़ा सा सैचुरेशन कम, इसका सैचुरेशन बिल्कुल कम कर देंगे येलो का। ग्रीन की दोनों कर देंगे, ग्रीन कलर हमारे पास है नहीं, इसको सैचुरेशन भी कम कर देंगे। और इस वाले का भी सिंपल यहाँ से अपना काम हो चुका है, डन कर देंगे। तो बजा के इस पे टेक्सचर दे देंगे, थोड़ा सा क्लियरिटी, विग्नेट को कम कर देंगे, मिड पॉइंट को ज़्यादा ब्लैकिश हो गया इतना, और फीडर को थोड़ा बढ़ा देंगे। उस पर जाएंगे, थोड़ा सा फोटो साफ कर लेंगे अपनी, थोड़ी मास्किंग, थोड़ी रिडक्शन कर देंगे, थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट, थोड़ा सा कलर सिमुलेशन कर देंगे, डिटेल पूरी कर देंगे, इसको भी पूरी कर देंगे। इसके बाद इस वाले पे जाके रिमूव कर एवरेशन ऑन कर देंगे। इसके बाद हमको जाना है इस पे प्रोफाइल पे क्या लग रहा है अपने हिसाब से देखना दोस्तों, नहीं आगे चलो देखते हैं, आपको दिखाता हूँ क्या लेना है। तो गाइस हमको ये वाला प्रोफाइल लेना मॉडर्न 4 का, तो मॉडर्न 4 का हमको लेके तो 30% पे 62, पहले 62 पे देखते हैं, थोड़ा सा कम कर देंगे। तो गाइस ठीक है, तो सिंपली यहाँ से डन कर देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये अब फोटो पहले क्या थी, बिफोर और आफ्टर, हमारी फ़ोटो बनकर रेडी हो चुकी है। दोस्तों थैंक यू, अपने वीडियो को लास्ट तक वॉच किया और आपको समझ आ गया होगा फ़ोटो कैसे एडिट करनी, बिल्कुल सिंपल स्टेप है। दोस्तों सबसे ज़्यादा मेरा काम है लाइट कलर ग्रेडिंग, अगर कलर ग्रेडिंग अच्छी हो तो फ़ोटो अच्छी लगेगी। फिक्स साइड में हमारी फ़ोटो ऐसी थी, अब हमारी फ़ोटो ऐसी हो चुकी है। ऐसे लग रहा है कुछ मतलब थोड़ा विंटर वाला सीज़न, ऐसे लगता है कोई वार होने वाला है। तो ऐसे ही एक फ़ोटो है, ग्रे कलर का इसमें इफेक्ट डाला है हमने, ग्रे कलर का है जो प्रीसेट होता है ना, वैसे कुछ इफेक्ट बनाया। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों को शेयर करें वीडियो, और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना ना भूलें। दोस्तों थैंक यू, बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो कौन किस टॉपिक पे चाहिए आपको, उस पर हमको कमेंट जरूर करें। तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में।